सौरभ जोशी उनके दोस्त आजू भाई से मिलने गए हैं और उन्होंने आजू भाई की फॉर्च्यूनर लेजेंडर 4x4 की ऑफ रोडिंग भी की है, वो भी मिट्टी में। सौरभ ने फॉर्च्यूनर लेजेंडर की ऑफ रोडिंग ऐसी ट्राई की ना, आप देख के उससे हैरानी हो जाओगे। मस्त, अब चलते हैं ऑफ रोडिंग करने के लिए और यहाँ पे मस्त घुमाते हैं गाड़ी। चलो भैया घुमाएंगे। ओ भाई ओ ये क्या कर रहे हैं भाई, अपने को तो कुछ भी नहीं आता। चलो मैं भी ट्राई करता हूँ। तुम कर नहीं पा रहे हो ना, स्पीड बढ़ा और मुझसे क्यों नहीं हो रहा? एक्सपीरियंस नहीं है भाई। कैसे नहीं हो रहा? क्यों नहीं हो रहा यार? मैं भी तो ऐसे कर रहा हूँ।